देखो दोस्तों, राजू ने फिर मुझे चैलेंज कर दिया कि तुम इस दीवार पर एक खतरनाक 3D गोरिल्ले का आर्ट बनाकर दिखाओ जिसे देखकर इस रोड से गुजरने वाले लोगों के होश उड़ जाए। और आज मेरी गर्लफ्रेंड इसी रास्ते से आने वाली है। अगर तूने उसे हैरान कर दिया तो मैं तुम्हें 5,000 रुपए दूंगा। लड़का तुरंत अपनी स्किल से आर्ट को बनाने लगता है। लेकिन क्या लोग देखकर हैरान होंगे? लेकिन उसे देखने से पहले भारत माता का नाम लेकर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में जय भारत माता जरूर लिखना। और लड़के की गर्लफ्रेंड उसे देखकर डर जाती है।